जो बन पड़ेगा हम सहयोग करने के लिए तैयार हैं। और आज मेरे लिए खुशी की बात है कि परमेंटू वेलफेयर सोसाइटी, जिसकी मैं छत्तीसगढ़ अध्यक्ष हूँ, ये भी पूरा सेवा भावना को समर्पित है। ये तो हमारा एनजीओ चालू हुआ था भ्रष्टाचार में, बेसहारा बच्चे हैं जिनको किसी प्रकार की सुविधा नहीं मिलती, तो हम लोगों ने एक मीटिंग किया और उसमें डिसाइड किए कि चलो कुछ इन बच्चों के लिए करते हैं जिनके कोई नहीं है, उनके लिए भी किसी को आगे आना ही पड़ेगा। तो एक ईंट एक रुपए के संकल्प से हम लोगों ने इस अभियान को शुरू किया, जो अयोध्या के गौरसरा परिक्षेत्र में गौरसरा शुक्ल बस्ती में एक हमारा स्कूल बनने जा रहा है। निर्धन बेसहारा बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की जा रही है। कुछ बच्चों को खाने पीने का व्यवस्था अभी से करते हैं, पर उनको मुख्य धारा में जोड़ना है तो शिक्षा बहुत जरूरी है, तभी वो मुख्य धारा में आएंगे। और जो बच्चे अभाव में जो गलत रास्ते पर चले जाते हैं, तो उस अभाव की कमी ना हो, हम लोग एक संरक्षक बन के उनके लिए रहें। इसी आशा के साथ हम लोग उस स्कूल को चालू कर रहे हैं और वो पूर्णतः निःशुल्क रहेगा और पूरे जन सहयोग से ही एक स्कूल बन रहा है। उसमें हम छत्तीसगढ़ से भी हम लोगों का सहयोग और उन लोग चालू भी करवा दिए हैं, काम 1-2 साल में पूरा होगा। और ऐसा भी है कि मेरे छत्तीसगढ़ से यदि 60-70 व्यक्ति वहां अयोध्या दर्शन करने जाते हैं तो कभी भी रोकने की व्यवस्था है वो मेरे तरफ से फ्री रहेगी। तो अपने को एक ऐसा स्थान मिल जाता है, हम लोग कभी कभी जाते हैं, ग्रुप में जाते हैं पारिवारिक उसमें, तो वहां पे निःशुल्क अपना रोकने का और देखते हैं आगे और